LG कंपनी की ये 7 किलो का सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है और लगभग ये 10 से 12 साल पुराना है, लेकिन कभी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। लेकिन अब जाके ये जवाब दे दिया। इसका वॉश वाला चलता है लेकिन स्पिन वाला चलने पर बहुत आवाज करता है। इसके मोटर को हिलाने पर पूरा टब हिल रहा है। ऐसा लग रहा है बीच में कोई सपोर्ट नहीं है। जब मोटर की धुरी के पास देखे तो इसके टब में जो रबर लगा हुआ रहता है सर्किट टूट गया है। बस यही कारण है जो आपस में टकराने से आवाज आता है। अब इसके अंदर नया रबर लगा देंगे तो ठीक हो जाएगा।